हेलो फ्रेंड्स, हम ओटाकू गेमर और आप देख रहे हैं ओटाकू गेमर। आज हम लोग दे इस पुश टावर गेम में एक सीक्रेट। इस गेम में तो बहुत सारी सीक्रेट्स हैं, हम वीडियोस में आपको बताते रहते, ये हमारी प्लेलिस्ट में भी आएगा। अगर आपको सारे पार्ट देखने हो तो आप सीधा प्लेलिस्ट में चले आइए। और हम नॉर्मल कंटेंट भूले नहीं हैं, हम वो भी डालते ही रहे, लेकिन ये 3 वीडियोस आई थी हफ्ते में। ओके ये कांट कंप्लेन सी टावर गेम जल्दी से चलिए। अब ये देखो, ये है गेम का डेवलपर, इसके पीछे है ट्रीक्राफ्ट की फोटो। अब पैरेट आई एम कमिंग फॉर यू नाउ। ट्रीट तो जा रहा है, आई एम गोइंग टू बी द बेस्ट पॉपुलर यूट्यूबर, से गुड बाय टू ट्रीट। ओवियो ऐसे हमने पहले ट्रांसलेट कर लिया था, इसका मतलब होता है ट्रीट इज नेक्स्ट। होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। आप तो मिले अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।